सर्दी खांसी के लिए मसाज ऑयल बनाने के लिए 4 चम्मच सरसों का तेल, 7 से 8 लहसुन, 2 चम्मच अजवाइन एक बर्तन में डालकर 2 से 3 मिनट तक धीमी आंच पर पकाएं। जब लहसुन पक कर डार्क ब्राउन कलर का हो जाए तो गैस बंद कर दें और तेल को ठंडा होने दें। कोशिश करें मालिश के पहले ये तेल गुनगुना हो और फिर इससे नेक, चेस्ट, रिब्स और बैक पर मसाज करें। डेली यूज़ करने से आपको राहत महसूस होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।